नहीं देखा जा रहा यार, नहीं देखा जा रहा। बाबूजी, मैं काजल के साथ होली खेलना चाहता हूँ बाबूजी। मैंने काजल से प्रॉमिस किया हूँ कि मैं इस बार काजल के चोली में रंग नहीं डालूंगा बाबूजी। प्लीज बाबूजी मुझे जाने दीजिए। कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अरुण, इस बार का होली में मुर्गा चलेगा ना? अब तो बता दे साले, मुर्गा चोर है ना अरुण? मुझे मुर्गा ना खिलाऊं क्योंकि मैं मच्छी खा करके आया हूँ। मुझे पानी ना पिलाऊं क्योंकि इसमें एक पैक दारू दे दो। मुर्गा चोर है ये। सर सर, मैंने बाजार से मुर्गा खरीद कर आया हूँ, इसे कैसे मालूम कि मैं इसका मुर्गा चुराया हूँ? मारो मुझे, मारो मारो मुझे। गुड बाय, गया।